अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम नाज़रीन किराम, आज मैं आपके सामने बहुत आसान और बहुत इजी एक इलाज बता रहा हूँ जो हर मर्ज़ में जिससे शिफा होगी। कितनी बड़ी बीमारी हो और कितने ही बड़ा इंसान को मर्ज़ लगा हुआ हो, उसके अंदर इससे शिफा होती है। हज़रत अनस रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि तुम लोग हलाल कमाई से शहद खरीद कर और बारिश के पानी में मिला कर पियो, इससे हर बीमारी में शिफा होगी। शहद लेकर बारिश के पानी में मिलाओ और उसको पियो, इससे हर मर्ज में शिफा होगी। ये हदीस कंजुल उम्माल के अंदर मौजूद है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह।